मैं तुम लोगों से एक बात ज़रूर कहूँगा कि अपने दिन का थोड़ा समय 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा निकाल के ऐसे नेचर में आके ज़रूर बैठो। दिन का थोड़ा टाइम नेचर के साथ स्पेंड करो। कोई लैपटॉप, मोबाइल स्क्रीन, इंटरनेट कुछ भी नहीं। सभी स्ट्रेस, प्रॉब्लम, टेंशन सब भूल जाओगे। इन चिड़ियों की गूंज, पेड़ पौधों की सुगंध और खुली हवा ये तुम्हारे सारे टेंशन को दूर कर देगी। तो शहर में तो ये सब देखने को नहीं मिलता, बट अगर तुम गांव में रहते हो तो थोड़ा टाइम दिन में निकाल कर नेचर के साथ स्पेंड करो।